वेलकम गाइस, सस्सी आई यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं यूपी SSC के कनिष्ठ सहायक कनिष्ठ लिपिक के टाइपिंग टेस्ट के बारे में, जो कि डेट आ चुकी है। उसी के बारे में डिस्कस करूंगा इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो, क्योंकि मैं आपको इसी तरह से इन्फॉर्मेशनल जानकारियाँ प्रोवाइड कराता रहता हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सिंपल सा आपका मोबाइल, उसमें गूगल क्रोम ब्राउज़र खोलें और गूगल में जाएं, यूपी SSC सर्च करें और ये देखिए इस तरह से इंटरफेस खुला। इस पर क्लिक करें। यहाँ जैसे क्लिक करते हैं तो इस तरह से आपका जो है इंटरफेस खुल जाएगा और आपको यहाँ पर नीचे बॉटम में जाना है नोटिफिकेशन नोटिस बोर्ड में। यहाँ पर देखें ये तो यहाँ हम बात कर रहे हैं सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक का। तो इस पर हम क्लिक करते हैं, नोटिस में देखते हैं क्या क्या नोटिस में डिटेल में दिया गया है। इसे डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद ये देखिए इस तरह से खुल रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है डेट 22 दिसंबर आज की डेट है। आयोग की विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 सेकंड के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के कुल रिक्त 536 पद के लिए जो रिटन में क्वालिफाई किए गए हैं वो 4264 लोग हैं, जिन्हें आपको यहाँ पे नीचे देख सकते हैं डेट दिया गया है। 4264 लोगों का जो टाइपिंग टेस्ट है वो 13 जनवरी से 30 जनवरी तक के बीच में होना है, ठीक है। और ये नोटिस आया है जिससे आप लोग रेडी रहें, अपनी प्रैक्टिस को बढ़ा दें, ठीक है। हिंदी और अंग्रेजी टंकण परीक्षा हेतु यहाँ लिखा हुआ है साफ, हिंदी और अंग्रेजी टंकण परीक्षा हेतु ये दो हैं सब जो आपकी लैंग्वेज हैं, हिंदी और अंग्रेजी। अब इनका जो एग्ज़ाम सेंटर होगा, डेट है, क्या क्या किसका कब पड़ेगा, वो कुछ दिन बाद आपको आयोग की साइट पर अपलोड कर दी जाएगी, दे दी जाएगी, जहाँ से आप डिटेल में अपना पूरा शेड्यूल अपलोड रोल नंबर के हिसाब से अपलोड किया हुआ मिल जाएगा और आप उसी को लेकर आयोग में टाइपिंग टेस्ट के लिए पहुँचें, ठीक है। तो आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी और जो भी अभ्यर्थी इसका वेट कर रहे थे उनके लिए काफ़ी खुशखबरी है। जल्दी से टाइपिंग टेस्ट हो आप लोगों का और क्वालिफाई हो और जॉब जल्दी से जल्दी ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में यही था। टेक केयर, बाय बाय।